MG मोटर्स अगले महीने अपनी इलेक्ट्रिक SUV लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है। MG ZS पर बेस MG मोटर्स की नई SUV ZS EV को खास तौर पर भारत के लिए डिजाइन किया गया है। कंपनी ने हाल ही में अपनी SUV को कंपनी की भारतीय वेबसाइट पर भी लिस्ट किया है और एक टीजर भी जारी किया है। ऐसा माना जा रहा है कि 5 सीटर इलेक्ट्रिक SUV ZS EV 44.5 किलोवाट की लिथियम आयन फ्रंट एक्सल माउंटेड इलेक्ट्रिक मोटर के साथ आ सकती है, जो 141 bhp की पावर और 353 न्यूटन मीटर का टॉर्क देगी। जैसा कि इसमें इलेक्ट्रिक पावर ट्रेन है, तो इसमें आपको कोई भी कन्वेंशनल गियर्स नहीं मिलेंगे, जिससे इसे यूज करना और भी आसान हो जाएगा। ARAI टेस्टिंग की रिपोर्ट्स के हिसाब से इस EV की बैटरी सिंगल चार्ज में 400 किलोमीटर से ऊपर की रेंज देगी, जो कि एक EV के लिए काफी अच्छी रेंज है। साथ ही MG मोटर्स क्लेम करती है कि 50 किलोवाट DC फास्ट चार्जर से आप इसकी बैटरी 0 से 80% तक सिर्फ 40 मिनट में चार्ज कर सकते हैं, जो कि अभी भी काफी ज्यादा है। इसमें आपको एक होम बॉक्स चार्जर भी दिया जाएगा, जो लगभग 6 घंटे में इसकी बैटरी फुल चार्ज कर देगा। Hyundai Kona इलेक्ट्रिक SUV की तरह EV चार्जिंग स्टेशन उपलब्ध नहीं होने पर इमरजेंसी चार्जिंग के लिए ZS EV को स्टैंडर्ड 3 पिन प्लग का उपयोग करने का ऑप्शन मिलेगा। चार्जिंग पोर्ट कार के फ्रंट बम्पर पर दिया जाएगा, जिसे फॉक्स ग्रिल द्वारा छुपाया गया है। इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको लेटेस्ट रिस्पॉन्सिव 8 इंच कलर टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, जिसमें सैटेलाइट नेविगेशन, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले, ब्लूटूथ ऑडियो स्ट्रीमिंग, पैनोरामिक सनरूफ और DAB रेडियो का फीचर भी दिया जा सकता है। इसके अलावा रेन सेंसिंग वाइपर्स, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, एलॉय व्हील्स और OTA अपडेट जैसे फीचर होने की भी उम्मीद है। साथ ही इसमें आपको क्लाइमेट कंट्रोल के अंदर एक एयर प्योरीफायर भी मिल सकता है। ZS EV में आपको 448 लीटर का बूट स्पेस मिलेगा। इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ब्रिटेन में इसे 18.38 लाख रुपए की कीमत पर लॉन्च किया गया था, और हम अनुमान लगा सकते हैं कि भारत में कंपनी इसकी कीमत 20 से 23 लाख के बीच रख सकती है, जो कि इस इलेक्ट्रिक कार को आम आदमी की पहुंच से बाहर की कार बनाता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंपनी इसे 5 दिसंबर को लॉन्च कर देगी, मगर ये आपको अगले साल जनवरी तक ही मार्केट में देखने को मिलेगी। इसके कॉम्पिटिटर की बात करें तो वो भारत में होगी Hyundai Kona इलेक्ट्रिक। तो दोस्तों, जैसे इस कार के बारे में और डिटेल्स पता चलेंगी, सबसे पहले मैं आपके लिए वीडियो लेकर आऊंगा आपके अपने चैनल शिफ्ट RPG में। तब तक आप मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है, इलेक्ट्रिक कार्स भारतीयों के लिए अभी भी अफोर्डेबल क्यों नहीं हो पा रही हैं? नीचे कमेंट कीजिए अपने जवाब। तो ऐसे इंफॉर्मेशन पैक्ड वीडियोस आप मिस ना करें, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी दबाइए। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।